आज मैं अपनी गाड़ी से कह रहा था कि सामने से ट्रक मेरी गाड़ी से आ टकराया। लड़के ने मुझे कहा कि इसका पावर चेक करो। मैं सोचने लगा, फिर मुझे एक आइडिया आया। मैं 3 प्लास्टिक के डब्बे ले आया। सबसे पहले मैंने उसके ऊपर एक डब्बा रखा। वाह यार, ये तो इसे आसानी से ले गया। फिर मैंने इसके ऊपर दूसरा डब्बा रखा। ये तो इसे भी आसानी से ले गया। चैनल को सब्सक्राइब करोगे ही फिर ही तीसरा डब्बा रखूँगा, नहीं किया तो बाद में कर देना। अरे बाप रे, इस ट्रक का तो टट्टी निकल गया।